हेलो एवरीवन, झारखंड लैब के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहाँ पर स्वागत है। तो हम यहाँ पर आज बात करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि जो यहाँ पर CKHT मतलब पंचायत सचिव का जो यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए एडमिट कार्ड जो है वो जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर हम उसके बारे में पूरी डिटेल्स में बात करने वाले हैं कि कैसे आप डाउनलोड कर पाएंगे एडमिट कार्ड। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर JSHC का ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से भी क्लिक करके डायरेक्टली जो है वो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ऑफिशियल वेबसाइट है ये। उसके बाद हम नीचे चलते हैं स्क्रॉल करते हुए और यहाँ पर एडमिट कार्ड लिखा हुआ है, उस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करिएगा आपको एक नया टैब खुल जाएगा और यहाँ पर देख लीजिए आपका यहाँ जैसे ही नीचे स्क्रॉल करिएगा तो एडमिट कार्ड लिंक फॉर स्किल टेस्ट ऑफ इस CKHT CC 2017। तो यहाँ पर डिटेल्स में क्लिक करना है आपको यहाँ पर। ठीक है, यहाँ डिटेल्स में क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पर नया टैब फिर से खुल जाएगा और लॉगिन के लिए यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ जो बर्थ है आपका वो डालना होगा और लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर 1 से 8 जुलाई तक जो है वो टाइपिंग टेस्ट होने वाली है फिर से दोबारा। तो उसके लिए यहाँ पर एडमिट कार्ड जो है वो जारी कर दिया गया है और डाउनलोड कर पाएंगे यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट से। तो आप यहाँ पर जाकर जल्दी से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए और पता कर लीजिए कि आपका सेंटर जो है वो कहाँ पर दिया गया है। ठीक है, तो जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आता है आपको तो लाइक करिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए, उन्हें भी बताइए कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपका आ गया है और आप डाउनलोड कर सकते हैं।